तो गाइस आज हमारे पास ECM आया है, ये hyundai एलेंट्रा का। ये इसका पार्ट नंबर है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है ECM के अंदर, ये वाटर लॉस ECM है। हमने इसे ड्राई कर लिया है। एक बारी मैं आपको चेक कराता हूँ पावर ऑन करके। इसकी पावर और इग्निशन ऑन करी, इसकी मेन रिले ग्राउंड तो आउट कर रही है। एक बारी मैं आपको चेक कराता हूँ। ECM स्कैन नहीं हो रहा है। ये देखिए, इंजन पे गए, ये स्कैन नहीं हो रहा है। ये देख सकते हैं आप, ये वाटर लॉस था ECM। इसके अंदर एक बार हम चेक करते हैं कहाँ दिक्कत है। वाइज हमारा ECM हो गया रिपेयर। एक बार मैं आपको अब चेक कराता हूँ। ये पावर इग्निशन ऑन करा, पहले ये स्कैन नहीं हो रहा था। अब देखिए आप, मैं आपको चेक कराता हूँ। ये भी स्कैन हो रहा है। ये हमारा ECM रिपेयर हो गया है। अगर आपको भी कोई ECM या फिर EPS रिपेयर कराना हो, आप हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं।